हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताऊंगी सिर्फ 2 घंटे के अंदर सर्दी और जुकाम से राहत कैसे पाएं। मेथी दाना पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिएं। इससे जुकाम और खांसी के इन्फेक्शन दूर होते हैं और जुकाम और खांसी से राहत मिलती है। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी और खांसी दूर होती है। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप पानी में उबाल कर पिएं। यह इन्फेक्शन और वायरिया से बचाता है। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिएं। इससे बैक्टीरिया और वायरल से राहत मिलती है, जो कि सर्दी और खांसी के बेस्ड हैं, यानी कि इसी इन्फेक्शन बैक्टीरिया और वायरल के कारण ही सर्दी और जुकाम होते हैं। 1 टुकड़ा गुड़ और अदरक को पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर लें। इसे दिन में 2 या 3 बार खाएं, राहत मिलेगी। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 नींबू पानी में मिलाकर पिएं, फायदा होगा। ये थे सर्दी और खांसी 2 घंटे के अंदर राहत पाने की इन्फॉर्मेशन। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।